आज जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग चीज़ होने वाली है। अभी 2:26 हो रहे हैं। पूरा दिन इसका इंतज़ार करने के बाद अब मैं ये पार्सल खोलने वाला हूँ। क्या आपने कभी देखा है 60% कॉम्पैक्ट कीबोर्ड जिसके अंदर एरोज़ भी हों और डिटैचेबल नम पैड? तो जी हाँ, अगर आपने गैस कर लिया तो मैं आपको ये बताता हूँ कि माउंटेन एवरेस्ट 60 आपके भाई ने ऑर्डर कर लिया था और ये पहुँच चुका है। इसकी खोल के फिर वीडियो आपको शेयर करता हूँ, RGB भी दिखाऊँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 eternity later. अनबॉक्सिंग हो चुकी है। सबसे पहले हमें मिल गया डिटैचेबल नम पैड। ओह ये ज़बरदस्त। और अब आ गई कीबोर्ड की बारी। कॉम्पैक्ट कीबोर्ड 60% तो है। माउंटेन एवरेस्ट के जो नाम है माउंटेन एवरेस्ट, उसका मॉडल है माउंटेन एवरेस्ट 60। तो 60% है इसलिए 60 रेफर किया। और कीबोर्ड की पैकिंग चेक करें और कीबोर्ड चेक करें किस तरीके का कीबोर्ड है। मैकेनिकल ज़बरदस्त कीबोर्ड है। और इसकी RGB थोड़ी देर में आपको चेक करवाने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा। और ब्रेडेड केबल की क्वालिटी चेक करें। टाइप C केबल है जो तीनों साइड में लग जाती है। और इसके साथ हमें मिला है ये स्विच करने के लिए, स्वैप करने के लिए कीज़ को क्या कहते हैं, इसको आप खुद कमेंट्स में बताइएगा। और एक एक्स्ट्रा की कैप और एक्स्ट्रा ये भी आप कमेंट में बताइएगा, इसका भी मुझे नहीं पता। क्या फील है यार। ये आप देख सकते हैं कि ये मैग्नेटिक है। और ये चेक करें, एक इस पे लग गया, एक मज़ीद इस पे लग गया और एक और लग गया ये, और नम पैड पे भी लग गया। 4 पीस एक्स्ट्रा मिले हैं जो कि नम पैड पे भी लग गए। नम पैड आप देख सकते हैं किस तरीके से फ्रीली बहुत ज़बरदस्त किस्म का अटैच हो रहा है। और ये 4 के 4 कैप्स, और ये 4 कैप्स ही मज़े की बात ये है कि ये भी मैग्नेटिक है। अब आपको RGB चेक कराते हैं। चलो भाई, RGB चेक करने का वक्त आ गया है। और ये लगा दी USB पोर्ट। हाँ, लैपटॉप में इसलिए चेक करा रहा हूँ क्योंकि PC चल नहीं रहा है यार। PC में मसला आ गया है, जब कोई बात होती है मसला उसमें आ जाता है सबसे पहले। और ये बिस्मिल्लाह, ये चेक करो RGB। लाइट बंद करके चेक कराता हूँ तुम्हें। ये चेक करो गाइस, तो लगाया ही नहीं है नम पैड। ये रहा ब्लैकी। इसको कनेक्ट करेंगे फिर आप चेक करना कि किस तरीके की RGB है। ज़बरदस्त किस्म की RGB लाइट चल रही है, बहुत मज़ा दे रही है। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू। सब्सक्राइब करना लाजमी।